बड़ी जानकारी मिल रही है। कफ सिरप मामले में मौत का आंकड़ा बढ़ गया है। 2 और बच्चों ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया है। देखिए, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मध्य प्रदेश में अब तक 19 बच्चों की जान जहरीली कफ सिरप पीने की वजह से उनकी मौत हो गई और अब 2 और बच्चों ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया है। यानी कि अब यह संख्या 19 से बढ़कर 21 हो चुकी है। मध्य प्रदेश में 21 बच्चों की मौत जहरीली कफ सिरप से हुई है। देखिए, बेहद ही दुखद खबर है। जब जब हम ये जानकारी दे रहे हैं तो हमको भी ये दुख हो रहा है, क्योंकि बच्चों के साथ क्या दवा उन्हें दी गई जो उनके लिए मर्ज साबित होनी थी, लेकिन जहर साबित हुई। मौत के घाट उतार दिया इन बच्चों को। और जिस फैक्ट्री में, जिस कंपनी में सिरप बनाई जा रही थी, वहां पर मौजूद है मेरे सहयोगी नितेश। लगातार सुबह से पल पल की अपडेट नितेश दे रहे हैं, जानकारी जुटा रहे हैं। और नितेश फिर एक बार लाइव जुड़ गए हैं। नितेश, देखिए, लगातार हम ये खबरें बता रहे हैं, दुख भी हो रहा है कि जो संख्या बच्चों की मध्य प्रदेश में 19 बच्चों की जान गई थी, इस जहरीले कफ सिरप ने 2 और बच्चों की जान ले ली है। नितेश, तुंगवर्तृचिरम आज रो रहा है रसिका। ये पूरा इलाका आज कोस रहा है। किस पर? इस फैक्ट्री के ऊपर, कि इसकी वजह से इतने सारे नौनिहालों की जान गई है। रसिका, मेरी कोशिश थी कि मैं हर पल एक नई तस्वीर दिखाऊं, और जहां मैं ये दोपहर को नक्शा दिखा रहा था, देखिए ईश्वर की भी गति देखिए कि ईश्वर ने ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो ये नक्शा फर्जी इन कंपनी वालों ने लगा रखा था, ये अपने आप निकलकर हवा में उड़ गया, ताकि मैं ये अंदर की तस्वीरें दिखा सकूं। अंदर आप देखिए ये क्या चीज़ें हैं रसिका। ये वही केमिकल्स हैं जो उसमें डाले गए थे सिरप में, और इसी केमिकल, यही साक्ष्य हैं, यही सबूत हैं। और इन्हें लेने के लिए भी एसआईटी, मध्य प्रदेश की एसआईटी टीम आ रही है। एसआईटी टीम पहुंच रही है। बताइए कितना दुखद है। डाईएथिलीन ग्लाइकोल 48.6% डाला गया। ये कागज यहाँ पर तमिलनाडु सरकार ने चिपका दिया। क्या ये वही केमिकल है? डाईएथिलीन ग्लाइकोल तो नहीं रखा हुआ है। ये सब कुछ अब जांच का विषय बन गया है, और इस ताले के पीछे, इस गेट के पीछे जो तमाम सबूत बंद है, वो मध्य प्रदेश की एसआईटी लेने आ रही है। उम्मीद है कि मध्य प्रदेश की एसआईटी आएगी। ये जो आंकड़ा बढ़ा है, उन परिवारों को दर्द देने वाले, उन बच्चों के मल्टी ऑर्गन फेल कराने वाले इस श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के जो प्रबंधक हैं, उनको ले जाया जाएगा। जिस तरीके से उन्होंने कसूर किया है, उनकी भी तलाश जारी है। यहाँ पर एसआईटी पहुँच रही है रसिका। बहुत ही दुखद खबर है, और हम लगातार इस कंपनी के इर्द गिर्द जा रहे हैं। हमने देखा कि किस तरीके से उन्होंने सबूतों को मिटाया, साक्ष्यों को मिटाया। इस व्यक्ति को ये दिखाइए, टू मिस्टर डॉक्टर जी रंगनाथन, यही है प्रोपोराइटर कम मैन्युफैक्चरिंग केमिस्ट ऑफ MS श्रीसन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर। ये जो 787, ये बेंगलुरु हाईवे जो मैं बता रहा था, ये है डॉक्टर जी रंगनाथन। यही है सभी चीज़ के लिए जिम्मेदार, और ये शख्स अभी तक भाग रहा है, सामने नहीं आ रहा है। 5 दिन अगर ये सामने नहीं आता तो ये फैक्ट्री सील कर दी जाएगी, ऐसा नोटिस भी चस्पा कर दिया गया है। और हम लगातार डटे हुए हैं। कितनी सारी अनियमितताएं दिखाई दी, गोलियां जलाकर भागे। जिस वक्त बच्चे दम तोड़ रहे थे, उस वक्त ये यहाँ पर सबूतों को मिटा रहे थे। और किस तरीके की भयावह तस्वीरें हमने देखी हैं, वो हम आपको बता नहीं सकते। किस तरीके की अनियमितताएं थी, जरा इस फैक्ट्री को देखिए। बताइए, ये फैक्ट्री लगती है क्या रसिका? ये फैक्ट्री किस एंगल से लगती है? बड़ी चालाकी से रसिका। मैं पर्सनली यहाँ के तमाम मेडिकल स्टोर्स गया, सभी से, मेरे से भी उतनी अच्छी इंग्लिश नहीं आती, लेकिन मैंने कोशिश की। भाषाई प्रॉब्लम थी, तमिल यहाँ बोली जाती, उसके बावजूद मैंने इन्वेस्टिगेशन किया। मेडिकल स्टोर्स के लोग कह रहे हैं कि हमने कभी भी इसका सिरप नहीं खरीदा। हम पैकेजिंग यूनिट तक भी गए, जो डिस्ट्रीब्यूशन जो भेजते हैं तमाम राज्यों में, वहाँ तक भी गए। हमने उनसे बातचीत की, तब उन्होंने कहा कि सीधे माल पैक हमारे पास आता था। कुछ जगहें थी जैसे मध्य प्रदेश और तमाम जगहों पर, हम वहाँ भेज देते थे। यानी चुपचाप गोपनीय तरीके से इस शख्स ने सब कुछ किया। आखिरी मीटिंग कब की थी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की, पता नहीं। इसके साथ ही क्या मानक हो सकते हैं आज जब विश्व में ऑटोमाइजेशन, हम देखते हैं कि किस तरीके से अमेरिका तमाम जगहों पर ऑटोमाइजेशन के तहत पूरी जो मशीनरी होती है तमाम सिरप बनाने की, टैबलेट्स बनाने की, कितनी प्रॉपर होती है। उस
जगह पर हम देख सकते हैं कि फिल्ट्रेशन यूनिट किस तरीके से कचरे के ढेर में लगी हुई है। और एक दिल दहलाने वाली तस्वीर तो रसिका ये थी, मैं दिखाई देता हूं, चूंकि जिस काम के लिए हम आए हैं वो 1 बार 2 बार 100 बार करना पड़े तो भी हम उसी दृढ़ता के साथ करेंगे। आप देखिए ये फिल्ट्रेशन पाइप है, यहाँ पर इस कंपनी का फिल्ट्रेशन पाइप है। और ये देखिए यहाँ पर दुर्गेश आइएगा, यहाँ पर रेत के डिब्बे से पानी को छान कर जो है यहाँ की नालियों में किस तरीके से मिला दिया जाता है। क्या ये फिल्टर होकर पानी किस तरीके से जा रहा होगा, इससे भी ये तमाम तस्वीरें देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है। ऊपर मैंने जाली दिखाई थी, दोपहर को फिर दिखा रहा हूँ। सोचिए जो सिरप जैसी सेंसिटिव चीज़, बहुत ही सेंसिटिव, पूरा एक पैक सिस्टम में ऑटोमाइजेशन, हाइजीन मेंटेन करके होना चाहिए, वो सब कुछ यहाँ पर कबाड़ तरीके से हुआ है। रसिका अगर समय होगा तो मैं तस्वीरों में साफ दिख रहा है नितेश कि कितनी अनियमितताएं थी, कितनी लापरवाही से गंदगी के साथ वहां पर सिरप बनाया जा रहा था। दीपेश भी हमारे साथ न्यूज रूम से लाइव है। दीपेश, लगातार विस्तार न्यूज खबर दिखा रहा है कि कैसे बच्चों की जान जाती गई ये जहरीली सिरप पीकर। ये आंकड़ा अब तक 19 था दीपेश, अब 21 हो चुका है, जो वाकई में दुख पहुंचा देने वाला है, क्योंकि अभी ये भी कहा जा रहा है कि आंकड़ा और बढ़ सकता है। दीपेश, देखिए बिल्कुल रसिका, और ईश्वर से हम आप सभी लोग ये प्रार्थना कर रखेंगे कि ये आंकड़ा अब 21 से ऊपर ना पहुंचे, क्योंकि कल जब हम दफ्तर से बाहर निकले थे और घर पहुंचे थे तब तक ये 18 मौतों पर टिका हुआ था। लेकिन जब आज आप और हम जब वापस ऑफिस पहुंचे तो ये आंकड़ा 19 पर पहुंच गया। और अब एक बार फिर जब हम अपने घर जाने के लिए तैयार हो रहे हैं तब ये आंकड़ा 21 पर पहुंच चुका है, जो दर्शा रहा है कि कैसे लगातार ये आंकड़ा बढ़ रहा है। और इसके पीछे की वजह वो लोग हैं जो जहर बना रखे थे, जहां से नीतीश अभी आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये आंकड़ा सिर्फ आंकड़ा नहीं बढ़ रहा है, ये वो सच्चाई बढ़ रही है जो ये दर्शा रही है कि कैसे सिस्टम की लापरवाही का खामियाजा वो मासूम भुगत रखे हैं जिन्होंने अभी ढंग से जिंदगी को जिया भी नहीं है। रसिका, सवाल खड़े होते हैं कि अगर स्थानीय स्तर पर प्रशासनिक अमला मुस्तैद होता तो शायद इन मासूम बच्चों की जिंदगी को बचाया जा सकता था। हमने स्थानीय स्तर पर प्रशासनिक अमले की मुस्तैदी की आज तस्वीर रायपुर से देखी है, छत्तीसगढ़ से देखी है, जहां पर एक बाघिन के बीमार होने पर उसे वंतारा शिफ्ट किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि वहां पर प्रशासनिक स्तर पर, स्थानीय स्तर पर अमला मुस्तैद था, जिसे पता है कि यहां ये बीमार है तो इसे बेहतर इलाज कहां मिल सकता है। लेकिन इतनी समझ छिंदवाड़ा के उस प्रशासनिक अमले में कतई नहीं थी, जिसे पता को कि इन मासूम बच्चों को जहर दिया जा रहा है। और अगर 1, 2, 3 पर यह समझ में आ जाता कि इन मासूम बच्चों को देने वाली सवाल यही है कि आखिर जिम्मेदार कौन है और जिम्मेदार कर क्या रहे थे? ड्रग्स विभाग क्या कर रहा था? क्या समय पर जांच नहीं हुई? हमारे साथ मुकेश भी जुड़ गए छिंदवाड़ा से। दीपेश, लौटूंगी आपके पास, नितेश आपके पास भी लौटूंगी। मुकेश, वहां से क्या जानकारी मिल पा रही है? ताजा अपडेट क्या है? जो बच्चों का अभी भी इलाज चल रहा है उनकी स्थिति ठीक है? क्योंकि 2 और बच्चों की मौत वाकई में ये झकझोर कर रख देने वाली खबर है। बिल्कुल रसिका, मौतों पर आंकड़ा बढ़ते जा रहा है। अभी 2 मौतें और हुई है। दो मासूम बच्चों ने नागपुर में उपचार के दौरान दम तोड़ा है। इसमें से जुन्नारदो का एक बच्चा है, प्रियांशु, जो 2 वर्ष का था, उपचार के दौरान दम तोड़ा है। और एक विधोरा गांव की एक और बच्ची है, उसकी मौत की खबर आ रही है। कहीं ना कहीं आंकड़ा बढ़ गया। छिंदवाड़ा जिले में अब तक 18 मौतें हो चुकी है और बैतूल और पालघर जिला मिलाया तो लगभग 21 मौतें हो चुकी है अभी तक इस जहरीला सिरप पीने से। और प्रशासन कहीं ना कहीं अभी भी लापरवाह बना हुआ है। किसी प्रकार की कोई मदद बच्चों को तक पहुंचाने में सिर्फ लेटरबाजी कर रहा है, लेटर जारी कर रहा है कि हमने उपचार के लिए बोला है, लेकिन ग्राउंड पे कोई प्रशासन अभी तक नहीं उतरा है। ना ही वो नागपुर सिर्फ टीम गई थी 2 दिन पहले। आज प्रशासन की टीम छिंदवाड़ा से लेटरबाजी कर रही है, लेटर बना रही है, लेटर भेज रहे। मेरे एडीएम से बात हुई तो उन्होंने कहा कि हम लेटर बना के जारी कर रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी प्रकार से इन मासूम बच्चों की जिम्मेदारी तय नहीं कर पा रहा है। सिर्फ ड्रग्स इंस्पेक्टर को निलंबित करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि सीएमएचओ जो यहाँ पर है उनकी बहुत जिम्मेदारी बनती है। जिला के जो सीएमएचओ स्वास्थ्य अधिकारी होती है उनकी जिम्मेदारी बनती है, उन पर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं हो रही, क्योंकि कहीं ना कहीं स्वास्थ्य अमला बिल्कुल मुकेश, सवाल यही है, लेटर बना रहे हैं अधिकारी तमाम, बस प्रोसेस चल रहा है, लेकिन कौन देगा इसका जवाब? कौन होगा जवाबदेही? बड़ा सवाल यही है और ये सवाल बरकरार है और विस्तार न्यूज इन मौतों पर सवाल पूछता रहेगा। नितेश लगातार उसी मौत के सौदागर की फैक्ट्री के बाहर मौजूद है।
जिस फैक्ट्री की दवा ने बच्चों की जान ले ली है। नितेश, अभी आप सुन रहे थे दीपेश को भी, आप अभी मुकेश को भी सुन रहे थे कि वो जानकारी दे रहे हैं कि कैसे छिंदवाड़ा की स्थिति बनी हुई है। एसडीएम कुछ कह रहे हैं, तमाम अधिकारी कुछ कहते नजर आ रहे हैं, लेकिन सवाल वही बरकरार है नितेश कि आखिर जिम्मेदार कौन? बिल्कुल। और देखिए रसिका, मैं फैक्ट्री के पिछले हिस्से में हूँ। देखिए, जब मध्य प्रदेश में बच्चे तिल तिल करके अपनी जान गंवा रहे थे, तब इस तरीके से देखिए किस तरीके से यहाँ दवाओं का ट्रैश जो है जलाया गया और दवाओं को जलाकर जो है यहाँ पर सबूत मिटाने की कोशिश की गई है। ये देखिए, ये आपको दिख रहा होगा, ये देखिए, ये श्रीसन ये दिखाई दे रहा है। ये देखिए साफ तौर पर किस तरीके से यहाँ पर अनियमितता की गई और ये देखिए चींटियाँ लगी हैं। यही सब जहरीले सिरप हैं जिनको आनन फानन में जब ये तमाम चीज़ें हुई होंगी, ये आप देखिए, ये देखिए पूरा सिरप गिर रहा है। इनको जलाकर यहाँ पर तमाम सबूत मिटाने की कोशिश की गई। ये तमाम तरीके की दवाएं हैं। अब यहाँ पर 35 से लेकर 350 तरीके की जो है अनियमितताओं की जो है जानकारी सामने आई है और ये रात भर हम खाक छान रहे हैं, तमाम गतिविधियां देख रहे हैं, तब हमें एक से बढ़कर एक जानकारी आ रही। बताइए, यहाँ पर दवाई बनती है और इस तरीके से धड़ल्ले से दवाई जला दी जाए तो सोचिए इसका पॉल्यूशन लेवल भी क्या होता होगा। किस तरीके से कंपनी कितनी लापरवाह थी, इसकी संजीदगी आप देख सकती हैं कि इन लापरवाहियों में इसके तमाम सबूत छिपे हुए हैं। चारों तरफ ऐसा जो है लॉक कर दिया गया है फैक्ट्री को अंदर से कि आप परिंदा भी पर नहीं मार सकता। लेकिन फिर भी हमने वहाँ की तस्वीरें दिखाई जो तमाम केमिकल रखे गए थे, जो अभी भी हैं सबूत के तौर पर इस्तेमाल हो सकते हैं। अभी भी प्रशासन अगर जाग जाए, मध्य प्रदेश की एसआईटी टीम टाइम से आ जाए, सारी चीजें कर ले, उसे गिरफ्तार करके ले जाए, तो अभी बात जो है। बिल्कुल नितेश, आपने ये बात एकदम ठीक कही कि अभी भी प्रशासन जाग जाए, क्योंकि प्रशासन किस चीज का इंतजार कर रहा है ये तो हमारे भी समझ के परे है, क्योंकि अब तक 21 बच्चों की जान मध्य प्रदेश में चली गई है। बहुत शुक्रिया नितेश आपका तमाम जानकारी के लिए।